हीरो होंडा का डियो स्कूटी है। ये हमने चेचिस से बाहर इंजन को निकाल लिया है। इसमें प्रॉब्लम है, धुआं दे रहा है ये स्कूटी। अब इसे फटाफट ओपन करके आप लोगों को प्रॉब्लम दिखाते हैं। बने रहिए वीडियो में, प्रॉपर इन्फॉर्मेशन देंगे। ये डियो स्कूटी का हाफ इंजन खुल चुका है। अब इसमें आप लोगों को दिखाते हैं कौन कौन सा सामान ख़राब हुआ है। ये पूरा ओपन हो चुका है। ये सामान वगैरह यहाँ पे है। ये पिस्टन हो गया और ये भेल हो गया, ये सब ख़राब हो चुका है। ये भेल आयल सील है यहाँ का, ये भी ख़राब हो चुका है। इसका कंडीशन आप लोग देख सकते हैं, ये जाम हो चुका है। ये रिंग गैप चेक करेंगे कितना ख़राब हुआ है। ये रिंग यहाँ पे ऐसे डाल करके यहाँ पे देख सकते हैं, ये इसमें थोड़ा सा कटा हुआ है। और ये ऑयल रिंग है। ये इस रिंग में गैप आप लोग देख सकते हैं, ये रिंग का गैप देख सकते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा कट चुका है। इसके वजह से इसमें धुआं दे रहा था ये बाइक। और ये रोकर है, इसमें उल्टा सुल्टा होता है। ये किस साइड फिटिंग होगा, इसमें प्रॉपर इन्फॉर्मेशन देंगे। हमारे चैनल में स्वागत है आप सभी का। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। ये सब सामान आ चुका है, ये लेथ से, ये पिस्टन भी और भेल वगैरह सब आ चुका है लेथ से। ये सब अच्छी तरीके से हमने क्लीन कर लिया है। अब इसे फिट करते हैं, बने रही वीडियो में। इसमें भेल भी इंस्टॉल हो चुका है। ये डीकम्प्रेसर रोकर होता है। ये प्लग जिस साइड में टाइट होता है उस साइड में ये डीकम्प्रेसर वाला इंस्टॉल होगा इस तरह से। उसके बाद ये इधर इंस्टॉल होगा। ये अलग अलग होता है ये डियो स्कूटी में। अब इसे इंस्टॉल करके और पूरा फटाफट इसको इंस्टॉल करके आप लोगों को बाइक स्टार्ट करके दिखाते हैं। ये स्कूटी पूरा फिटिंग हो चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। अब इसे स्टार्ट करके आप लोगों को साउंड वगैरह सुनाते हैं। फाइनली ये स्कूटी स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे इसका साउंड वगैरह सुन सकते हैं आप लोग। यहाँ पे साउंड वगैरह सुन सकते हैं, कितना स्मूथ, एकदम बेहतर इसका साउंड आया हुआ है, कंपनी फिटिंग जैसा। अब थोड़ा सा एक्सीलेटर लेकर दिखाते हैं आप लोगों को। साउंड क्वालिटी एकदम बेहतर हो चुका है। ये मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।